गाइस ये जानने के लिए ब्लॉग में बने रहें कि हम कहाँ निकल लिए हैं और कहाँ जा रहे हैं। जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू अपनी ब्लॉग। तो गाइस बारिश होती है तब भी मुझे निकलना था, तो इसलिए गाइस हम रेडी हुए और निकल लिए। देख सकते हैं बाहर जाने के लिए, क्योंकि मुझे एक इम्पोर्टेंट काम से जाना। देख सकते हैं इसको पार करते हुए। तो गाइस इसमें बारिश का मौसम, रोड पर पानी भरा रहता है क्योंकि सही से वेंटिलेशन ना होने के कारण जिससे पानी बस साइड से निकल नहीं पाता। और उसके बाद फाइनली गाइस मैंने बस पकड़ी और निकल लिए गाइस। शाम को देख सकते हैं यहाँ पर हमने भुट्टे उट्टे। तो इस समय गाइस हम प्रेजेंट टाइम में शाहजहानपुर हैं। तो देख सकते हैं गाइस भुट्टे खाने में बहुत ही अच्छा लग रहा था, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही स्वादिष्ट भुट्टे बना के दिए थे अंकल, और ये भुट्टे बहुत ही अच्छे थे। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं इसमें न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना खाया जाए। और फाइनली इसको मैंने लिया और देख सकते हैं यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा था खाने में। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट व्लॉग में।